चिड़िया और मेंढक की दोस्ती की कहानी। एक समय की बात है, हरे भरे जंगल में एक छोटी चिड़िया और एक छोटा मेंढक सबसे अच्छे दोस्त बन गए। वे हर दिन तालाब के पास खेलते थे। चिड़िया को आसमान में ऊंचा उड़ना पसंद था और मेंढक को पानी के ऊपर कूदते हुए लीली पेड़ पर खेलना पसंद था। एक दिन अचानक एक बड़ा तूफान आया और तालाब का पानी बढ़ने लगा। मेंढक के बह जाने का खतरा था, लेकिन चिड़िया ने जल्दी से उसकी मदद की। चिड़िया नीचे आई, अपनी चोंच में मेंढक को पकड़ा, उसे एक ऊंचे पेड़ पर सुरक्षित जगह पर ले गई। तूफान गुजर जाने के बाद मेंढक ने चिड़िया की मदद के लिए उसका आभार व्यक्त किया। उस दिन से उनकी दोस्ती और भी मजबूत हो गई। चिड़िया अक्सर मेंढक को नई जगहों की सैर कराती और मेंढक चिड़िया को तालाब की छुपी हुई सुंदरियों को दिखाता। इस तरह चिड़िया और मेंढक ने साबित कर दिया कि थोड़ी सी एकता से वे किसी भी चुनौती का सामना कर सकते हैं। और इस प्रकार चिड़िया और मेंढक अपने जादुई जंगल में हमेशा के लिए सबसे अच्छे दोस्त बने रहे।